بسم الله الرحمن الرحیم نام کتاب گروہ بیش تاترو بیش تحریر قمر فاطمہ نقوی ناشر ادارہ فاطمی جعفر آباد جلال پور امبیڈکر نگر بسم رب الشہداء تمام عاشقان شہداء کی خدمت میں سلام عرض ہے محترمہ ضلع بدیہان کی گروہ بیش سے تاترو بیش تک کے سفر کی داستان کے حوالے سے آپ تمام عزیزان کی اظہار رائے اور اس بندہ حقیر کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ سب کی بے حد مشکور ہوں۔ وہ عظیم شہداء کے لیے قلم اٹھانا اور مختصر سے کلمات کی ادائیگی بے شک ان شہداء کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ ان عظیم شہداء کا حق صرف اسی طرح ادا کیا جا سکتا ہے شہداء کی آواز کو اپنے اندر اپنے وجود میں اپنی روح میں زندہ کیا جائے۔ صرف شہداء کے مقاصد کا پرچا ہی کافی نہیں۔ امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، شہداء آسمان پر تمکتے ہوئے ستارے ہیں جن کی روشنی میں ہر انسان اپنا راستہ پا سکتا ہے۔ جیسے جیسے شہداء کے حوالے سے تحریریں لکھتی جاتی ہوں، امام خمینی رحمت اللہ علیہ کا یہ جملہ میری روح کے اندر کی گہرائیوں میں اترتا جاتا ہے۔ بس شہداء سے اتنی سی عرض ہے، میری محبت کی علاج رکھنا، بروز محشر بھی یاد رکھنا۔ کنیز شہداء قمر فاطمہ نقوی۔ سردار شہید ابراہیم کی موجزانہ پیدائش۔ عطا حسین۔ دنیا میں ماؤں کی دو قسمیں ہیں، ایک قسم کی وہ مائیں ہیں جو اپنی اولاد کی صرف دنیاوی ضروریات کا خیال رکھتی ہیں، اچھا کھاتی ہیں، اچھا پہنتی ہیں، ہر قسم کی پریشانی سے اپنے کو دور رکھتی ہیں تاکہ بچہ صحت مند پیدا ہو۔ دوسری قسم کی مائیں وہ ہیں جو اولاد کی دنیاوی ضروریات کے ساتھ ان کی روح کی غذا کا بھی خیال رکھتی ہیں، اور اعلیٰ مقاصد ان کے سامنے ہوں تو وہ بھوک پیاس سب بھول جاتی ہیں۔ وہ یہ بھی بھول جاتی ہیں کہ جو ننھا وجود ان کے رحم میں پرورش پا رہا ہے، اس کی خاطر انہیں ہر قسم کے خطرے سے دور رہنا ہے۔ وہ منزل کو پانے کے لیے سب کچھ بھول جاتی ہیں۔ ایسا ہی کچھ نصرت خاتون شہید ابراہیم ہمت کی والدہ کے ساتھ بھی ہوا۔ ایک روز مشہدی علی اکبر نے نصرت خاتون سے کہا کہ وہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے جانا چاہتے ہیں۔ کربلا کا نام سننا تھا کہ نصرت خاتون جو 8 مہینے کی حاملہ تھیں بےتاب ہو گئیں۔ بالآخر گریہ و زاری آہ و نالہ سے ان کے شوہر علی اکبر انہیں اپنے ساتھ لے جانے پر تیار ہو گئے۔ یہ واقعہ تقریباً 1955 کا ہے، جب سفر کے لیے اتنی سہولتیں نہیں تھیں۔ یہ سفر بھی آسان نہیں تھا، مخصوصاً حاملہ عورتوں کے لیے، مگر کہتے ہیں کہ جب عشق کی بات آ جائے تو عقل خاموشی سے اپنا راستہ موڑ لیتی ہے۔ نصرت خاتون بھی عاشق تھیں، اپنے آقا و مولا کی عاشق۔ نصرت خاتون اپنے مولا کی زیارت کا ارمان دل میں لیے سفر کی سختی کو برداشت کرتی کربلا پہنچی، مگر افسوس کی کربلا پہنچتے ہی جب ان کی حالت خراب ہوئی اور ڈاکٹر نے معائنے کے بعد کہہ دیا کہ بچے کے بچنے کی بالکل امید نہیں، صرف ماں کی جان بچائی جا سکتی ہے، تب انہیں پتا چلا کہ انہوں نے اس سفر پر آ کر کتنا خطرناک فیصلہ کیا ہے۔ مگر محبت میں بڑی طاقت ہے۔ ڈاکٹر ماں کی جان بچانے کی فکر میں تھے اور نصرت خاتون کو بچے کی جان بچانے کی فکر۔ نصرت خاتون نے اپنے شوہر سے کہا کہ انہیں مولا کے حرم لے جائیں۔ غم زدہ دل لیے اپنے مولا کے دربار میں پہنچی، ذریعہ مبارک پر نگاہ پڑتے ہی رو رو کر فریاد کی، اے میرے آقا، میرے بچے کا تو کوئی قصور نہیں، یہ میں ہوں جو سب کے منع کرنے کے باوجود آپ کی محبت میں کھینچی چلی آئی۔ بس اگر میرے بچے کو مر جانا ہی لکھا ہے تو بہتر ہے مجھے بھی یہیں پر موت آ جائے۔ روتے روتے نصرت خاتون پر گنودگی طاری ہوئی۔ حالت گنودگی میں دیکھتی ہے کہ ایک موسمہ نے ایک پرزند ان کے دامن میں رکھ۔ روتے روتے نصرت خاتون پر گنودگی طاری ہوئی۔ حالت گنودگی میں دیکھتی ہیں کہ ایک مسلمان نے ایک فرزند ان کے دامن میں رکھ دیا اور فرمایا، یہ لو تمہارا بیٹا۔
इसका नाम मोहम्मद इब्राहिम रखना। नुसरत खातून एकदम हड़बड़ा कर उठी तो महसूस किया कि उन्हें कोई तकलीफ नहीं। दोबारा डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर मुआयने के बाद हैरान रह गए और कहा कि न सिर्फ ये कि आपका बच्चा सही और सालिम है, बल्कि आपको भी कोई तकलीफ नहीं है, आप बिल्कुल नॉर्मल हैं और सफर कर सकती हैं। और फिर इश्क इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना काम कर दिखाया और करबलाए मुअल्ला से वापसी के कुछ दिन बाद नुसरत खातून ने एक बहुत से खूबसूरत आंखों वाले बेटे को जन्म दिया। नुसरत खातून बेटे की आंखें देखकर हैरान रह गईं। उन्होंने इस खूबसूरत आंखों वाले बच्चे का नाम मोहम्मद इब्राहिम रखा और अहद किया कि इब्राहिम अपने मौला हुसैन की गुलामी करेगा। इब्राहिम हिम्मत को दुनिया में आने से पहले ही अहले बैत अलैहिस्सलाम ने अपनी खिदमत के लिए इंतखाब कर लिया था। सरदार शहीद हिम्मत और हकुन्नास। शहीद इब्राहिम हिम्मत महा से जंग पे कई दिन से इस बात को महसूस कर रहे थे कि नए आने वाले ग्रुप में एक शख्स जब भी उनके सामने से गुजरता है और उन्हें सलाम करता है, उन्हें इतनी चुपती हुई नजरों से देखता है कि अजीब गुनाह और शर्म का सा एहसास उन्हें होता है। शहीद हिम्मत को ऐसा लगता था जैसे उससे पहले उस शख्स को कहीं देखा हो। एक रोज आलिमे दीन अपनी तकरीर में रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो किस्सा बयान कर रहे थे जिसमें आपने मजमे में फरमाया कि अगर मेरी गर्दन पर किसी का हक है तो वो दुनिया में ही मुझसे ले ले। ये सुनकर एक शख्स अपनी जगह से उठा और कहा, या रसूल अल्लाह, एक रोज आपका ताजियाना मेरे लग गया था, अब मैं कसास चाहता हूँ। पैगंबर अकरम ने अपने आप को कसास के लिए आमादा किया, मगर उस शख्स ने आगे बढ़कर रसूल इस्लाम के सीने और शिकम मुबारक के बोसे लिए। ये मंजर देखकर तमाम मजमा रोने लगा। ये वाकया सुनना था कि एकदम शहीद हिम्मत को सब कुछ याद आ गया। शहीद का चेहरा खौफ से जर्द हो गया। उनकी हालत इस हद तक मुतगैर हो चुकी थी कि आसपास वालों ने भी उस हालत को महसूस किया। रसूल इस्लाम के अल्फाज उनके दिमाग पर हथौड़े की तरह बरस रहे थे कि मेरी गर्दन पर जिसका हक है वो यही ले ले, क्योंकि इस दुनिया में कसास वहां कसास लिए जाने से ज्यादा आसान है क्योंकि इस दुनिया में कसास वहां कसास लिए जाने से ज्यादा आसान है। रसूल इस्लाम के इस वाकये से शहीद हिम्मत को याद आ गया कि उस शख्स को कहां देखा है। उन्हें याद आ गया कि इंकलाब से पहले इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म से जो मुजाहरे हुए थे उन्हीं में से एक मुजाहरे में इब्राहिम हिम्मत ने इंकलाब और इमाम खुमैनी की मुखालफत में नारा लगाने पर उस शख्स को पकड़ लिया और उसकी पिटाई लगा दी। फिर बाद में पता चला कि वो तो कोई और था जो गलत नारे लगाकर मजमे को मुंतशिर करना चाह रहा था। इब्राहिम हिम्मत को ये बात पता चलने के बाद उन्होंने उस शख्स को बहुत ढूंढा ताकि उससे माजरत कर लें, मगर वो कहीं दिखाई न दिया। और आज कई साल गुजरने के बाद वो शख्स महाज पर इब्राहिम हिम्मत के सामने था, वही शख्स जो अपनी मानी खेज निगाहों से इब्राहिम हिम्मत को कुछ याद दिलाता रहता था। हज आगा की तकरीर के खत्म होते ही इब्राहिम ने सबसे रुक जाइए कहकर अपनी जानिब मुतवज्जे किया, फिर उस शख्स की तरफ इशारा करते हुए कहना शुरू किया, मैंने अपने इस बरादर पर जुल्म किया है, मैंने बेवजह उसकी पिटाई लगाई है, भरे मजमे में उसकी बेइज्जती की है। अब मैं उस वक्त इस तमाम मजमे को और उन लोगों को तो यहाँ जमा नहीं कर सकता, मगर आप सबके सामने मैं अपने बरादर से इल्तिजा करता हूँ कि मुझे कसास करें। ये कहकर शहीद मोहम्मद इब्राहिम हिम्मत घुटने जमीन पे टेक कर उस सिपाही के मुकाबले सर को झुका कर बैठ गए। सबके सब ताज्जुब से ही मंजर देख रहे थे और मुंतजिर थे कि सिपाही का क्या रद्द अमल होगा। उस सिपाही ने झुक कर इब्राहिम को खड़ा किया और ऐसी हालत में कि आंखों से आंसू बह रहे थे, इब्राहिम हिम्मत के चेहरे को बोसे देने शुरू किए। इब्राहिम हिम्मत ने झुक कर उस सिपाही के पैरों के बोसे दिए और माजरत खाही की। शहीद इब्राहिम हिम्मत की उस आला अखलाक और इंतजारी पर वहां मौजूद तमाम सिपाहियों पर रिक्कत तारी हो गई। जो लोग ख्वाब को कीमिया कर गए, ऐ काश एक नीम निगाह हम गुनहगारों पर भी डाल दें। शहीद इब्राहिम हिम्मत की हिकमत अमली। दुश्मन के इलाके की शनासाई के लिए हम पहाड़ियों पर चढ़े और वहां से एक मोर्चे में दाखिल हुए।
हमारे और दुश्मन के दरमियान बहुत कम फासला था। हाजी हिम्मत दूरबीन के साथ इराक के शहर के पहाड़ियों की बुलंदी का अंदाजा लगा रहे थे। उसी दौरान दुश्मन को मौजूदगी का इल्म हो गया और गोलियों की बौछार कर दी। पहली गोलियां तो कुछ फासले से आई, फिर गोलियों का फासला हमसे कम होता गया। तीसरे हमले के बाद हाजी ने इंतहाई पुरसकून अंदाज में कहा, चलो अब यहाँ से निकले, अभी हमारा मोर्चा उड़ाने वाले हैं। हमने जल्दी से मोर्चा छोड़ा। अभी हम मोर्चे से थोड़ा दूर ही गए थे कि एक मिसाइल मोर्चे में आकर लगा और मोर्चा उड़ कर हवा में चला गया। कमांडर इब्राहिम हिम्मत की बेहतरीन जंगे हिकमत अमली और उनके मातहत जवानों की जुर्रत और बहादुरी की वजह से सख्त तरीन जंगी फौजी मिशन उनके हवाले किए जाते थे। 27 मोहम्मद रसूलुल्लाह डिवीजन में ही वही जवान भर्ती होते थे जो मौत की आंखों में आंखें डालकर चलते थे। शहीद इब्राहिम हिम्मत और खुदा की मेहरबानियां। शहीद इब्राहिम हिम्मत के हमरज साथी की जुबानी। ऑपरेशन मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम की रात हालात बहुत खराब थे। सबकी निगाहें अपने कमांडर के दस्तूरात पर थी। उसी हलचल में मेरी निगाह हाज इब्राहिम हिम्मत पर पड़ी। वो एक कोने में खामोश और पुरसकून बैठे आसमान को तक रहे थे और उनके आंखों से आंसू जारी थे। मुझे हैरत हुई। मैंने सोचा जरूर खुदा से राजो नियाज कर रहे हैं कि खुदा इस ऑपरेशन में हमारी मदद फरमाए और हम फतह हासिल कर सकें। तजस्सुस की वजह से मैं उनके पास गया और सवाल किया, हाजी क्या हुआ, रो क्यों रहे हैं? उन्होंने आसमान की तरफ निगाह डाली और कहा, चांद देख रहे हो? मैंने चांद पर निगाह डाली और कहा, क्यों क्या हुआ है? वो बोले, इस वक्त चांद हर लम्हा बलम्हा लश्कर का साथ दे रहा है। जैसे ही हमारे जवान दुश्मन की निगाहों में आने लगते हैं, चांद बादलों में छुप जाता है, और जब उन्हें रोशनी की जरूरत होती है कि वो दुश्मन से दूर जा सके, तो चांद बादलों की अवट निकल आता है और सब जगह रोशनी हो जाती है। देखो हमारा खुदा हम पर कितना मेहरबान है। मेरे ये आंसू खुदा की मेहरबानियों पर बह रहे हैं। खुदा की कसम, जो लोग नहीं जानते वो जान ले कि हम हक पर हैं। मौत हम पर आ पड़े या हम मौत पर जा पड़े, हम कामयाब हैं। फिर शहीद इब्राहिम उठे और उन्होंने जाकर वायरलेस के जरिए ये बात डिवीजन के कमांडर को बताई और उन्हें चांद की हरकत के बारे में बताया। कुछ लम्हों बाद वायरलेस पर सबके रोने की आवाज सुनी जा सकती थी। अल्हम्दुलिल्लाह, मुस्लिम बिन अकील ऑपरेशन को बेहतरीन फतह हासिल हुई और दुश्मन को पीछे हटना पड़ा। शहीद इब्राहिम हिम्मत और ईसा। सरदार शहीद इब्राहिम के वालिद बयान करते हैं कि एक बार मैं इब्राहिम से मिलने अंदेमुश्क गया और इब्राहिम दो कोहे में था। उसे जब मेरे आने का पता चला तो मुझे दो कोहे में बुलवाया। उन दिनों खैबर ऑपरेशन के मशकें चल रही थी और इब्राहिम बहुत मसरूफ था। इब्राहिम मुझे भी अपने साथ जंगी सेक्टर ले गया। सारा दिन इधर उधर घूमने के बाद इब्राहिम स्टोर में मौजूद सामान चेक करने गया, मुझे भी साथ ले गया। वहां इब्राहिम ने आर्डर दिया कि 50 अदद बोट बसीजियों के लिए दो कोहे भेज दिए जाएं। ये ऐसी हालत में था कि इब्राहिम के जूतों का कोई ना कोई सही और सालिम हिस्सा न था। 2 किलो से ज्यादा तो मिट्टी उन पर चिपकी हुई थी। जूते फटे हुए होने की वजह से अक्सर इब्राहिम के पैर जख्मी रहते थे। मैंने इब्राहिम के लिए भी एक जोड़ी जूते उठा लिए। इबादियान ने कहा, बरादर इब्राहिम हरगिज नहीं लेंगे। मगर मैंने बूट उठाए और इब्राहिम के पास जाकर उसके पैरों के पास रख दिया और कहा, इब्राहिम ये पहनो। इब्राहिम ने एक निगाह जूतों पर और एक निगाह मेरे ऊपर डाली और कहा, ये मेरे नहीं है, बसीजियों के लिए हैं। मुझ हकीर और गुनहगार को बदकिस्मती से कमांडर बना दिया गया है। मैं कैसे बतुल माल से कोई चीज ले सकता हूँ? अगर मैं भी आम सा बसीजी होता तो ले लेता। मैं जब अंदेमुश्क आया तो वहां से इब्राहिम के लिए स्पोर्ट जूते खरीदे। इब्राहिम जब मिलने आया तो मैंने उसे कहा, ये मेरी कमाई के हैं, अब तो पहन सकते हो। इब्राहिम ने मेरा शुक्रिया अदा करके जूते गाड़ी में रख लिए। थोड़ी देर बाद इब्राहिम जब जाने लगा तो मैंने कहा, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, रात दो कोहे में रुक जाऊंगा। करखे के पुल के पास पहुंचे तो एक कैडेट दो कोहे जाने के लिए गाड़ी का इंतजार कर रहा था। इब्राहिम ने उसे भी सवार कर लिया। इब्राहिम ने उस जवान से पूछा कि शहर किस सिलसिले में आए थे। कैडेट ने जवाब दिया, मेरे जूते बहुत फट गए हैं, पैरों को जख्मी किए दे रहे हैं, इसीलिए शहर आया था कि जूते खरीद लूं, मगर खरीद नहीं सका। इब्राहिम ने गाड़ी की पिछली सीट पर पड़े जूतों की थैली की तरफ इशारा करते हुए कहा,
ये पहनकर देखो, तुम्हारे नाप के हैं तो ले लो। जवान ने पहनकर देखे तो उसके पहनने बिल्कुल सही थे। जवान ने कीमत मालूम की, मगर इब्राहिम ने कहा, पैसे देने की जरूरत नहीं, बस जिसने खरीदे हैं उसके लिए दुआ करना। मैंने थोड़ा नाराजगी से कहा, इब्राहिम अपने जूतों की हालत देखो, ये तुम्हारे लिए हैं। वो जूते बैतुल माल के थे, ये तो मैंने खरीदे हैं। मेरी बात के जवाब में इब्राहिम ने कहा, बाबा ये सब इन बसीचियों का है, मैं सिर्फ खादिम हूँ। खुदाया जो लोग खाक को कीमिया कर गए, एकाश एक नीम निगाह हम गुनहगारों पर भी डाल दें।